देखिए अपना लैब। और अपने जब हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर ले जल्दी से। हम आपको उसकी और अच्छी वीडियो दिखाएंगे। आपको चाहिए और वीडियो की तो जल्दी सब्सक्राइब कर लें। चलो हम इनके ये है 9,000 का बच्चा लैब का। एक बार जी इसकी फोटो दिखाती है पूरी। और ये देखिए इसके ना यहाँ पे खासियत है, इसकी ये होएगा कलर। मैं करवा कर आया था 1,000 रुपये का, इसलिए यूपी से करवा कर आया। इसलिए आज इसके इंजेक्शन लगवाने जा रहे हैं हम। तो सारा इसका रास्ता इंजेक्शन तो हमारे घर में भी रखा है। रखा है और क्या लेके अच्छा आया। हाँ मैं लाया था ना। हाँ लाओ इधर लेके आओ। इसको बेहोशी का भी इंजेक्शन है वाला ला दे, तो भी जहर निकालने वाला। लो इसका जहर निकालने वाला। ये देखिए आ कर आ दूसरा मुखो। अच्छा है। ये देखिए सुई पीला लगने वाला इंजेक्शन। इसको तल के मुंह खोले और उसके अंदर ये डाल दे। आपने देखा है मैंने कैसे चलाया है। और आप जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ये तो मोड ला सकता हूँ और जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब देखिए रहती है।